जब मैं फ्री फायर को ऑन करता हूँ तो सब लोग ऑफलाइन हो जाते हैं, क्योंकि सबको पता है कि ये आतंकवादी जब भी ऑनलाइन आता है तो लोगों का ऐसे सॉफ्टवेयर अपडेट करता है कि उनके नस्लें भी याद रखते हैं। आई एम किंग ऑफ शॉटगन। जब मेरे हाथ में शॉटगन होता है तो मैं लोगों के सर ऐसे तोड़ता हूँ कि उनके नस्लें भी याद रखते हैं। 2017 का किंग हूँ। अगर कोई नहीं मानता तो अपनी यूआईडी दो, तुम्हारा भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। बाय द वे, इस बंदे का 4.0 से सॉफ्टवेयर अपडेट किए, एंजॉय करो।